दोस्तों ये चॉकलेट जैसी दिखने वाली चीज सभी के पास होनी चाहिए क्योंकि आपकी काफी मदद आ सकती है। पर आखिर ये क्या चीज है उसे जानने से पहले अगर आप बुद्ध पर विश्वास नहीं करते हो और अपने भगवान पर विश्वास करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट्स में जय श्री राम लिख दो और अपने अपने भगवान का नाम भी कमेंट कर दो। दरअसल अगर आप भी कहीं बाहर जाते हो तो आपका हाथ भी कुछ इस तरह से गंदी हो सकती है, तो उस समय आप इस चॉकलेट जैसी चीज को इस्तेमाल करके अपने हाथों को बड़ी आसानी से साफ कर सकते हो, क्योंकि इस चीज पर बस पानी को डालते ही ये फैल जाएगा और खुल जाएगा, जिससे कि आप इस चीज से अपने हाथ पैर या फिर कुछ और भी बड़ी आसानी से साफ कर सकते हो।